मेरी आंखों के सामने ड्राइवर भाई ने गाड़ी को पलटा मारा दिया। हम श्रीनगर साथ गई। उन्होंने पहले कांकरा भरा और मैं कांकरा भरने जा रहा था। इतने में देखते ही देखते ड्राइवर भाई ने गाड़ी को पलटा मरवा दी। तो भाइयों, ध्यान रखो, लापरवाही मत करो। ये गाड़ी राजस्थान नंबर की थी, अशोक लेलैंड की गाड़ी है। लापरवाही मत कीजिए ड्राइवर।